अस्सलामुअलैकुम सामने नाजरीन, ये देखिए हम ये सियालकोट और गुजरांवाला ये मोटरवे चढ़ने लगे हैं। इधर देखें, ये जहाँ से चढ़े हैं ये देखें, ये एरिया देखें सारा। ये देखें, ये जो पानी आया ना बारिशों का, और ये नाला पेड़ और नाला जो है डेक, और ये सारा देखें, ये फसलें साथ साथ जो है ना सारी जो है ये देखें फ्लड सिचुएशन है। ये तहसील फिरोजवाला में ना, ये देखें सारी फसलें, ये साथ साथ ये जो एरिया है ये कोट पिंडी दास है साथ, ठीक है ना, और मिशन है, कालर है, और काला शकाकू के जो आगे वाले जो गांव आ जाते हैं, रतनपुरा वगैरह, ये देखे सारा पानी हर तरफ आपको ये नजर आएगा। ये वो सामने नजर आ रही है ये मोटरवे जो सीधी जा रही है, ये शेखुपुरा की तरफ जा रही है, और ये यहाँ से ये कोट पिंडी दास का एरिया शुरू हो रहा है, ठीक है। और ये देखें, ये सारी आपको नजर आ रहा होगा, ठीक है, ये सारी फ्लड की सूरत हाल है। देखिएगा, ये देखें जितना एरिया आपको नजर आ रहा है, देखें वो फसलें सारी और हर चीज जो है ना ये पानी में डूबी हुई है। ये हम सीधा अब हो गए, अब इधर काला शकाकू की तरफ जा रहे हैं, और ये सारा देखें ये और पिंडी दास का ये सारा एरिया ये फ्लड में डूबा हुआ है। ये देख लें,